Now let's continue with exercise 7.1, question number 6, second part. Second part is you have given four coordinates, so it's compulsory to give the names to the coordinates. Otherwise, how you will find the side? So, आप name दोगे तभी पता चलेगा ना AB है कि BC है, तो आपको name देना पड़ेगा. Let A minus 3.5, B 3.1, C 0.3. And B minus 1 comma minus 4 be the coordinates. Okay, so these are the coordinates. You have to check the type of coordinate. Now what you will do is you will find the length of the side AB, then BC, then CD, and then DA, and rest of the thing depend upon those sides, what type of relation they are having. So let's write the distance formula. Diksha, distance formula bolo. Whole square, that whole thing will come under the root. It's compulsory to put the square. Where is your book? Book. Last, bring it tomorrow. Distance formula, you will write here. Now let's find AB, that is x2 minus x1 whole square, y2 minus y1 whole square. Is it okay? 3 minus of minus 3 I have written plus, okay, y2 minus y3. 6 square is 36 minus 4 square 16, that is root 52. If you make the factors of this, that this is 13 fours are 52. Is it okay? 13 fours are 52. 4 will come out of the root, that will become 2 root 13 units. Is it okay? Nahin. नहीं करना, जितना रूट से बाहर आ सकता है ना परफेक्ट स्क्वायर होके वो निकालना है, अदरवाइज बाकी वैसे. नेक्स्ट इज योर बीसी. बीसी दैट इज 0 माइनस 3 होल स्क्वायर, 3 स्क्वायर इज 9, 2 स्क्वायर इज 4, दैट इज रूट 13, रूट 13 यूनिट्स. Next is your CD, minus 1, minus 0. One plus 49, that is root 50. And 50 can be written as 25, 2 is a 50 hota hai. 25 is a perfect square number. It will become 5 root 2. Is it okay? Yes, last one. Is this clear? Actually, we have factorized this 25 into 2, and 25 is a perfect square number. It will come out of the root, it will become 5. And root 2 will be written same. Okay, this is units. Now, next is DA, or you can write AD also, both are same. Value will be same. Can you tell me why AD and DA are same? If you write AD or if you write DA, both will give you same answer. Because agar aap yahan pe, ye dekho idhar, minus 1 0 karte ho, tab bhi minus 1 aata hai, aur minus 1 ka square plus 1 hota hai. Ya 0 mein se isko minus karte ho, to plus 1 aayega, 1 ka square fir 1 hota hai. Actually whole square ki wajah se positive ban jayega. Chahe negative hai, chahe positive hai, both will give you same answer. To isliye DA nikalo ya AD nikalo, both will be same. ठीक है, इसलिए कोई डिफरेंस नहीं आएगा, कभी भी नहीं आएगा. ठीक है, क्योंकि होल स्क्वायर है. डी ए दैट इज डी ए आई एम राइटिंग, तो दिस इज x1 बाई 1, दिस इज x2 बाई 2. इसमें से इसे कर दोगे तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है. ठीक है, जो लिखोगे वो कर देना. मैंने डी ए लिखा है, मैं डी ए कर रही हूँ. आप एडी लिखो तो आप एडी का कर देना. डी ए दिस माइनस दिस, माइनस 3 प्लस 1 होल स्क्वायर प्लस 5
प्लस फोर होल स्क्वायर, ठीक है, दिस इज माइनस टू दैट इज फोर, नाइन स्क्वायर इज 81, दैट इज रूट 85. कैन यू फैक्टराइज दिस? इट्स नॉट पॉसिबल टू फैक्टराइज इट. देख लो 17 फाइव 85 एंड 17 एंड 5 बोथ आर प्राइम नंबर. ओके सो दैट्स इट. इज देयर एनी रिलेशन बिटवीन द साइड्स? इज देयर एनी रिलेशन? दिस इज 2 रूट 13, दिस इज ओनली रूट 13. यहाँ पे 5 रूट 2 आ रहा है, यहाँ पे रूट 85 है. सो ऑल द साइड्स डोंट हैव एनी रिलेशन. या तो कोई दो साइड इक्वल हो जाए तब कुछ हो सकता है, या फोर साइड इक्वल हो जाए, कुछ भी नहीं आपके सामने हो रहा, कोई रिलेशन नहीं है. दैट मीन्स नो क्वाड्रिलेटरल इज फॉर्म्ड. राइट डाउन, नो क्वाड्रिलेटरल इज फॉर्म्ड. एक्चुअली दे आर टॉकिंग अबाउट अ पर्टिकुलर टाइप ऑफ ए क्वाड्रिलेटरल दैट्स नॉट फॉर्मिंग. इसका मीनिंग ये है कि जो साइड्स है ना, दे विल नॉट मीट ईच अदर. मतलब कोई भी फोर साइडेड क्लोज्ड फिगर नहीं बनेगी. अगर आप इन फोर पॉइंट्स को प्लॉट करते हो ना, अगर आप चेक करना चाहो ये फोर पॉइंट्स को अगर आप कोऑर्डिनेट एक्सिस पे प्लॉट करते हो तो आपको कोई फिगर नहीं मिलेगी. मींस फोर साइडेड क्लोज्ड फिगर नहीं मिलेगी. अगर फोर साइडेड क्लोज्ड फिगर मिलती है तो वो सिंपल टाइप ऑफ क्वाड्रिलेटरल होगा, नॉट अ पर्टिकुलर टाइप ऑफ क्वाड्रिलेटरल. ठीक है, जैसे रोम्बस नहीं हो सकता, काइट नहीं हो सकती, पैरेललोग्राम नहीं हो सकता, स्क्वायर रेक्टेंगल कुछ भी नहीं होगा. ठीक है, आप ड्रॉ करके भी चेक कर लेना. नाउ नोट डाउन द नेक्स्ट पार्ट, थर्ड पार्ट. गिव द नेम टू द कोऑर्डिनेट्स. हाँ जी, लेकिन इट्स कंपल्सरी टू राइट द फॉर्मुला इन द बिगिनिंग ऑफ द क्वेश्चन. जानवी, आप क्लास में जो हो प्रेजेंट होगे ना, उनकी अटेंडेंस मार्क कर लिया करो और मुझे देखे. अर्शीन, थर्ड पार्ट, लेट ए 4 5, बी 7 6, सी 4 3 एंड डी 1 2 be the coordinates. You will write it completely, be the coordinates. Then you will write distance formula, that is under the root x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 whole square. Have you written the formula? My formula. Likho yahan pe upar. AB, that is 7 minus 4, that is 3 square, 6 minus 5, 1 square. 4 plus 1, 5. ओके, क्या हुआ दीक्षा? बीसी, बीसी दैट इज 4 माइनस 7, क्या आएगा? 4 माइनस 7 आप देख रहे थे, मैंने आपसे पूछा, आपने बोला ही नहीं. आप तो खुद देख, मुझे लग रहा था कोई प्रॉब्लम है. BC that is 4 minus 7 that is minus 3 square, 3 minus 6, ye clear hai? 4 minus 7 minus 3, 3 minus 6 again minus 3, this is 9 plus 9, 18, 18 can be written as 3 under root 2, this will become 9 under the root, 9 2s are 18. Next is your CD, that is 1 minus 4, that is minus 3, 2 minus 3 is minus 1. अब देखो यहाँ पर, ये और ये देखो सेम टाइप के हैं, है या नहीं?
यहाँ पे थ्री का स्क्वेयर है, वहां माइनस थ्री आएगा तो पॉजिटिव ही ना, इसका मतलब ये दोनों साइड सेम आएंगी, ठीक है, ये दोनों साइड सेम आएंगी। ये देखो क्या आएगा, रूट टेन यूनिट्स। फाइंड द नेक्स्ट साइड, दैट इज डी ए, वन माइनस फोर इज माइनस थ्री, टू माइनस फाइव इज माइनस थ्री, ये भी सेम आ रहा है, देखो थ्री रूट टू। विच टाइप ऑफ फिगर इज दिस, ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल। अब दिस इज द मेन क्वेश्चन, इफ ऑपोजिट साइड आर इक्वल, दिस कैन बी पैरेललोग्राम और दिस कैन बी अ रेक्टेंगल, देन रेस्ट ऑफ द थिंग डिपेंड अपॉन द डायगोनल। इफ द डायगोनल्स आर इक्वल, इट इज अ रेक्टेंगल। ओके, डायगोनल्स ऑफ द रेक्टेंगल आर इक्वल एंड व्हाट एल्स, डू दे बाइसेक्ट ईच अदर, यस दे बाइसेक्ट ईच अदर, एंड स्क्वेयर हैज थ्री प्रॉपर्टीज रिगार्डिंग द डायगोनल, डायगोनल्स आर इक्वल, bisect each other at right angle. Rectangle is having two properties, diagonals are equal and bisect each other only, but not at 90 degree. Square is having three properties, diagonals are equal, bisect each other at right angle. Three properties. And rhombus is again having two properties regarding the diagonal, that is, diagonals are not equal, but they bisect each other at right angle. Did you remember that in 7th or 8th class in the construction chapter, when two diagonals are given and you are making construction in this way, आग लगा के आप ऐसे बनाते थे, याद है आपको? दो डायगनल होते थे, एक डायगनल का आपका हाफ करते थे, यहाँ लाइन और यहाँ पे लाइन लगा के ये परपेंडिकुलर बनाया। परपेंडिकुलर मीन्स डायगनल परपेंडिकुलर है, इक्वल नहीं है, तभी तो डिफरेंट लेंथ होती थी। तो रोम्बस के लिए डायगनल्स आर नॉट इक्वल बट दे बाइसेक्ट ईच अदर एट राइट एंगल। ओके, तो रोम्बस के पास दो प्रॉपर्टीज हैं, रेक्टेंगल के पास दो प्रॉपर्टीज हैं, बट स्क्वायर हैज थ्री प्रॉपर्टीज, ठीक। अब पैरेललोग्राम के पास भी प्रॉपर्टी होती है क्या? डायगनल्स इक्वल नहीं होते उसके, लेकिन बाइसेक्ट जरूर करते हैं, ठीक है, डायगनल्स बाइसेक्ट ईच अदर। ये भी रिजल्ट आपने नाइन्थ क्लास में किया होगा, जब हमने पैरेललोग्राम आपने वहां चैप्टर किया होगा, या कोऑर्डिनेट कि डायगोनल्स ऑफ द पैरेललोग्राम बाइसेक्ट ईच अदर, ये थ्योरम थी, आपने वहां पे की होगी अगर आपको याद हो तो। सेम वे में अब आपके पास ऑपोजिट साइड तो इक्वल आ रही है, बट वी आर नॉट श्योर अबाउट द टाइप ऑफ फिगर, सो लेट्स फाइंड द डायगोनल ए सी एंड बी डी। ए सी, फोर माइनस फोर इज जीरो, नेक्स्ट इज थ्री माइनस फाइव, दैट इज माइनस टू। नाउ लेट्स फाइंड बी डी, बी डी इज वन माइनस सेवन, दैट इज माइनस सिक्स, टू माइनस सिक्स इज माइनस फोर, दिस इज थर्टी सिक्स। क्या हुआ, समथिंग रॉन्ग इज हियर? बी डी वन माइनस ऑफ सेवन, टू माइनस ऑफ सिक्स, ठीक है, फिफ्टी टू। डायगनल्स आर नॉट इक्वल, दिस इज टू रूट थर्टीन, डायगनल्स आर नॉट इक्वल, देन हम बात कर रहे थे रेक्टेंगल और पैरेललोग्राम की, ठीक है, कौन सी फिगर है ये? राइट, ऑपोजिट साइड्स आर इक्वल, ये नोट कर लो पहले, opposite sides are equal and diagonals are unequal, and diagonals are unequal, therefore it is a parallelogram, therefore it is a parallelogram, any doubt? Next question, question number 7. Question is, find a point on x-axis which is equidistant from 2 minus 5 and minus 2 comma 9. Names are not given, so firstly you will give name to the coordinate.
एंड नाउ इन दिस क्वेश्चन नेम्स विल बी गिवन इन द डिफरेंट मैनर. आपसे कहते हैं पॉइंट है दैट इज ऑन एक्स एक्सिस. इफ अ पॉइंट लाइज ऑन एक्स एक्सिस व्हाट डज इट मीन? इट्स वाई कोऑर्डिनेट विल बी जीरो. तो आपने क्या करना है, लेट ए एक्स कॉमा जीरो बी द पॉइंट विच इज इक्विडिस्टेंट फ्रॉम 2, -5. इज इट करेक्ट? एंड सी -2, -9. ओके, जिस क्वेश्चन में लैंग्वेज जैसे लिखी है सेम कॉन्टिन्यू करना है. आपको कहते हैं एक पॉइंट सपोज करना है जिसका डिस्टेंस इस पॉइंट से और इस पॉइंट से सेम होना चाहिए. एंड द पॉइंट इज लाइंग ऑन एक्स एक्सिस, देन इट्स वाई कोऑर्डिनेट मस्ट बी जीरो. सो आई हैव टेकन वाई कोऑर्डिनेट एज जीरो. नाउ व्हाट इज द कंडीशन हियर? ए इज इक्विडिस्टेंट फ्रॉम बी एंड सी. मीन्स ए का डिस्टेंस बी के साथ और ए का डिस्टेंस सी के साथ, दे आर इक्वल. इज इट ओके? सो एवरीथिंग डिपेंड्स अपॉन दिस कंडीशन. अगर आपने ये ठीक अप्लाई किया तो सब कुछ ठीक है. अब देखो, अब आपको ए बी की वैल्यू निकालनी है. किसी चीज की लेंथ कैसे निकालते हैं? डिस्टेंस फॉर्मूला से. ए बी की लेंथ बाय यूजिंग डिस्टेंस फॉर्मूला एंड ए सी ऑल्सो यू विल फाइंड बाय द सेम फॉर्मूला. नाउ अप्लाई द फॉर्मूला. यू विल राइट डिस्टेंस फॉर्मूला. आई एम राइटिंग डायरेक्टली बट यू विल स्टार्ट विद द डिस्टेंस फॉर्मूला फर्स्ट. नाउ लेट्स फाइंड द डिस्टेंस ऑफ ए बी, दैट इज ए बी. तो एक्स टू माइनस एक्स वन. अगर आप x माइनस टू भी करते हो नो प्रॉब्लम एट ऑल, जैसे मर्जी करो आंसर विल बी सेम. x2 माइनस x1 होल स्क्वायर, y2 माइनस y1 होल स्क्वायर. इन द सेम मैनर ac इज माइनस 2 माइनस x होल स्क्वायर, 9 माइनस 0 होल स्क्वायर. इज इट ओके? नाउ हाउ यू विल रिमूव द स्क्वायर रूट? बोथ विल कैंसिल आउट बट वन अनदर वे इज देयर. What is the value of square root in term of the fraction? 1/2. Okay. The way is either you will cancel out the square root, and the another way is squaring both sides. Square root means, listen one thing, ये आपके लिए वैसे लिख रही हूँ, आपने भी note करना. Square root का meaning क्या होता है? 1/2 होता है ना. If you do squaring both sides, it will be multiplied with 2, and 2 will cancel out, and square root will be removed. ठीक है, तो स्क्वेयरिंग बोथ साइड करो या रूट डायरेक्ट कैंसिल करो, बोथ आर सेम. और एक और बात बता दें आपको, जब एक की पावर्स जैसे ये है, यहाँ पे टू है, जब यहां से ये 1/2 का मतलब क्या है? स्क्वेयर रूट. जब एक साइड से स्क्वेयर रूट रिमूव होता है इट विल बिकम स्क्वेयर ऑन द नेक्स्ट साइड. व्हाई? सेम स्क्वेयरिंग बोथ साइड. जब भी स्क्वेयर रूट हटाना है इसका मीनिंग क्या है? स्क्वेयरिंग बोथ साइड. आप इसका भी स्क्वेयर करोगे, इसका भी स्क्वेयर करोगे, ये कैंसिल हो जाएगा. तो जो 1/2 था वो वहां जाके क्या बन गया? स्क्वेयर बन गया. अगर मैं x की पावर 1/3 लिख दूं तो ये क्या बन जाएगा? 4 की पावर 3, मतलब क्यूबिंग बोथ साइड. ठीक है, तो ये पता होना चाहिए आपको. ये तो बिल्कुल बेसिक चीजें हैं जो हम स्क्वेयर एंड स्क्वेयर रूट चैप्टर में करवाते हैं. ठीक है, तो 9th क्लास में जब आप यहाँ पे स्कूल नहीं आए होगे तो ये जो सब चीजें इतना डीपली नहीं बताया जाता, इसलिए मैं बता रही हूँ क्योंकि इसका मीनिंग वही है. आपको पता सब कुछ है लेकिन कहना भी तो आना चाहिए ना कि वे क्या है उसको कहने का. स्क्वेयर रूट का मतलब है 1/2, और स्क्वेयरिंग बोथ साइड करके वो 2 कैंसिल हो जाता है, या स्क्वेयर सीधा भी काट सकते हैं. ठीक है, तो अभी के लिए हम डायरेक्ट कैंसिल कर रहे हैं, मीनिंग वही है. ठीक है, ये अब हम स्क्वेयर सीधा कैंसिल कर देंगे स्क्वेयर रूट, और सीधा जो रिमेनिंग पार्ट है वो लिख देंगे, कुछ भी लिख, या यहां लिख दो स्क्वेयरिंग बोथ साइड, तब भी एक ही बात है. ठीक है, अब देखो, जब आपने स्क्वेयर रूट कट गए आपके, जो पेंडिंग है उसको लिख लो यहां पर. या ठीक, अब देखो, अब इसको करना है सॉल्व टू गेट द वैल्यू ऑफ एक्स. कैसे सॉल्व करेंगे? हाँ जी, आइडेंटिटी लगाएंगे. आप बता सकते हो कुछ इजी सा, एक एक स्टेप ऐसा है जिससे थोड़ा सा रिड्यूस हो सकता है, कुछ बता सकते हो क्या है? दिस इज ए माइनस बी होल स्क्वायर.
ये लगा लेते हैं यहाँ पे, ए माइनस बी होल स्क्वायर, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस टू ए बी, माइनस फाइव का स्क्वायर 25. अगर आप यहां से माइनस कॉमन ले लो, और माइनस का स्क्वायर क्या होता है, माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन होता है, तो अगर आप नेगेटिव कॉमन ले लो विदाउट राइटिंग हियर, इट विल चेंज टू टू प्लस एक्स होल स्क्वायर. ठीक है, तो ये आपका बन जाएगा टू प्लस एक्स होल स्क्वायर. तो आप एक स्टेप और एड हो जाएगा, आप ऐसे कर लो, क्योंकि नेगेटिव विल क्रिएट कंफ्यूजन कि आप नेगेटिव का फॉर्मूला लगाओ कि पॉजिटिव का, तो इसलिए नेगेटिव को हटा देना ताकि मिस्टेक ना हो. ठीक है, जिसको तो आता है वो तो नेगेटिव भी कर लेगा, और नहीं आता फिर थोड़ा सोचना पड़ेगा. और अगर नेगेटिव का फॉर्मूला लगाना है तो मेथड पता है क्या है, दिस विल बी योर ए, दिस विल बी योर बी, एंड यू विल अप्लाई द फॉर्मूला ऑफ द नेगेटिव ए माइनस बी होल स्क्वायर. ये ए बन जाएगा, ये बी बन जाएगा, फॉर्मूला नेगेटिव का लगाओगे कंफ्यूजन होगी, इसलिए मैंने आपको कहा कि आप इसे पॉजिटिव में कन्वर्ट कर लो. चलो सॉल्व करते हैं. 25 प्लस 4 29 प्लस एक्स स्क्वायर माइनस 4x इज इक्वल टू 4 प्लस एक्स स्क्वायर प्लस 4x प्लस 81. एक्स स्क्वायर विल कैंसिल आउट. 29 माइनस 4 माइनस 81 इज इक्वल टू 4x प्लस 4x. एनी डाउट? x की वैल्यू नेगेटिव आ रही है. क्या ये इधर चला गया, वो 81 भी इधर आ गया, ये माइनस 4x इधर चला गया. आंसर चेक करके बताओगे क्या आ रहा है? यहां से क्या आएगा, 29 माइनस 85 इज इक्वल टू 8x. 8x इज इक्वल टू, इसे माइनस कर लो, क्या आ रहा है, x की वैल्यू क्या आ गई, माइनस 7. कोऑर्डिनेट था क्या हमारा a x कॉमा 0. आपने फाइंड क्या करना था, फाइंड द पॉइंट ऑन x एक्सिस. अब x एक्सिस के ऊपर जो पॉइंट लाई करते हैं दैट इज इन द कोऑर्डिनेट फॉर्म. तो आपने ये पूरा पॉइंट फॉर्म करना है, a x कॉमा 0 दैट इज माइनस 7 कॉमा 0 बी द पॉइंट. Is it clear? आप सुन रहे हो? लग नहीं रहा. पहले सीधे होके बैठो. क्या वो थके हुए आए हो घर से? सीधे होके बैठो, एक्टिव होके इस साइड पे शिफ्ट हो. नेक्स्ट क्वेश्चन रीड करो जरा. रीड करो. How you will start next question? Question read करना जरा. Okay. दो points हैं, दो के बीच का distance given है. इसका मतलब दोनों point को A और B suppose कर लो. ए बी इज इक्वल टू 10. बस स्टार्ट कर देना. ठीक है, राइट डाउन. हाँ जी बोलो. कौन सा, ये और पिछला? चलो बोलो. थ्री माइनस सिक्स वो कह रहे हो, ले आओ. एक में फोर माइनस सेवन था, एक में थ्री माइनस सिक्स था. क्या फाइंड कर रहे हैं? वन माइनस फोर क्या होता है? तो बीसी के अंदर तो कुछ और है. किसमें? बीसी के अंदर से किया तो बीसी बीसी फोर माइनस सेवन माइनस थ्री. यस, तो डीए के अंदर तो फिर हमें एट से माइनस करना चाहिए था. फोर माइनस थ्री पहला थ्री है ना, जो थ्री माइनस थ्री है. वन माइनस फोर किया ना, डीए लिखा है. डीए तो उसके अंदर डीए का मतलब हो गया ये एक्स वन वाई वन, ये एक्स टू वाई. तो एक्स टू माइनस, इसमें हमने यहाँ पर क्या लिखा है, डी ए. हाँ तो कर दो, पॉजिटिव कर दो, बात एक ही है. मैंने बताया भी था उस टाइम पे, ए डी लिखो डी ए लिखो, एक ही बात है.
राइट डाउन. कोऑर्डिनेट्स नेम वर ऑलरेडी गिवन. सीधा स्टार्ट करो. पी क्यू इज इक्वल टू 10 यूनिट्स. पी क्यू इज इक्वल टू 10 यूनिट्स. एक्चुअली नेम ऑलरेडी गिवन है, हमने नहीं दिए. ठीक है, तो जो जैसे दिया वैसे स्टार्ट कर लेते. पी क्यू इज इक्वल टू 10 यूनिट्स. अप्लाई डिस्टेंस फॉर्मूला इन पी क्यू. 10 माइनस 2 होल स्क्वेयर वाई माइनस ऑफ माइनस 3 होल स्क्वेयर इज इक्वल टू 10 यूनिट्स. नाउ इन दिस क्वेश्चन रूट इज गिवन ऑन वन साइड. हाउ यू विल रिमूव इट? अभी बताया था रूट स्क्वेयरिंग बोथ साइड. इफ यू मेक स्क्वेयर ऑफ दिस साइड स्क्वेयर रूट विल बी रिमूव्ड एंड ऑन दिस साइड 10 विल बिकम 100. 10 स्क्वेयर विल बिकम 100. सो राइट हियर स्क्वेयरिंग both sides. This is 8 square. This is y plus 3 whole square. And this will become 100. This is y plus 3 whole square is equal to 100 minus 64. That is 36. If you remove this square, it will become square root of 36. Y plus 3 is equal to plus minus 6. Is it okay? Whenever you will remove the square root, it will gives you positive and negative value and you will find two values from it. Y plus 3 is equal to plus minus 6. Y plus 3 is equal to 6. Y plus 3 is equal to minus 6. What you will get? Distance. डिस्टेंस तो नेगेटिव है ही नहीं बेटा, डिस्टेंस तो 10 है. दिस इज द कोऑर्डिनेट. कोऑर्डिनेट कैन हैव नेगेटिव पॉइंट. डिस्टेंस इज ऑलरेडी गिवन है. हाँ लिखने क्वेश्चन में क्या कह रहा है? फाइंड द वैल्यू ऑफ वाई ओनली एंड कुछ और भी फाइंड करना है? बस बस ठीक है, फिर ये हो गया. वाई विल बी ईदर 3 और माइनस 9. ठीक है, पॉसिबिलिटी दोनों की है. एक क्वेश्चन और करो. क्वेश्चन नंबर 9 इज एग्जैक्टली सेम दैट यू विल डू एज होमवर्क. लेट्स स्टार्ट विद द 10th क्वेश्चन. 10th इज ऑल्सो सेम बट द क्वेश्चन इज स्टेटमेंट इज डिफरेंट. फाइंड द रिलेशन बिटवीन एक्स एंड वाई. व्हाट डू यू मीन बाय रिलेशन? 9th question you will do as homework. 10th we are doing. In the 10th question you have to find the relation between x and y. Relation means equation. Relation ka matlab kya hai? Equation you have to write in form of x and y. Jaise linear equation hoti hai na, same type of equation you are getting here. You have given point x comma y is equidistant from. Now the name is not given. You will write let a x y be equidistant from b 3 comma 6 and c minus 3 comma 2. जिन्होंने अभी तक पढ़ना नहीं स्टार्ट किया ना, प्लीज स्टार्ट कर दो. ठीक है, एग्जाम स्कूल में ही होंगे. जैसे आप आ गए हो स्कूल में ही होने हैं, इसलिए अब लाइटली मत लेना, क्योंकि रिजल्ट में सब कुछ ही काउंट होना है. किसी भी चीज को लाइटली मत लेना, नहीं तो पता नहीं कब कहां चली जाएगी परसेंटेज. दिस पॉइंट इज इक्विडिस्टेंट फ्रॉम ए एंड सी. सो दिस विल गिव ए बी इज इक्वल टू ए सी. इज इट ओके? अभी हमने क्वेश्चन नंबर 7 किया था, आई थिंक बिल्कुल सेम था, सेम वैसे ही. ए बी की वैल्यू, ए बी 3 माइनस एक्स करो या एक्स माइनस 3 करो. अब एक बात बताऊं मैं आपको, हमेशा कोशिश करना कि 3 माइनस एक्स की बजाय ना एक्स माइनस 3 करना, क्योंकि वो आप ऑलरेडी करते आ रहे हैं जूनियर क्लासेस से. तो उस केस में जब आपने इसमें से इसे माइनस करना है तो नेम विल चेंज. यहाँ क्या आ जाएगा? बी ए. और यहाँ क्या आ जाएगा? तो बेटर टू राइट लाइक दिस, ताकि आपका सीधा अपने आप ही बन जाए, आपको कुछ ना करना पड़े. ठीक है, चलो. एक्स माइनस 3 होल स्क्वेयर वाई माइनस 6 होल स्क्वेयर इज इक्वल टू
एक्स प्लस थ्री होल स्क्वेयर वाई माइनस फोर होल स्क्वेयर. डिस्टेंस फॉर्मूला यू विल राइट नाउ स्क्वेयरिंग बोथ साइड. आफ्टर स्क्वेयरिंग दिस रूट विल बी रिमूव्ड. आज हम थोड़ा सा फास्ट इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जब ऑफलाइन सेक्शन बन जाता है तो वहां का सिलेबस वहां पे ये इसको तो देखना ही नहीं है तो वहां जल्दी हो जाएगा, आपसे जल्दी होगा काम, इसलिए थोड़ा स्पीड से कराना पड़ेगा आपको क्योंकि नहीं तो तीन चार दिन में वो आपसे आगे चले जाएंगे. इसलिए थोड़ा सा यहाँ स्पीड से चलेगा आपकी क्लास में. अब यहाँ देखो, जब भी ऐसा क्वेश्चन है ना, एक बार जरा क्वेश्चन को ध्यान से देख लेना. एक क्वेश्चन ऐसा भी आएगा अभी, पता अभी मेरे को आया, लगता आया नहीं, एग्जाम्पल में है शायद, जिसमें ना एक ब्रैकेट एग्जैक्टली सेम बनती है, सॉल्व नहीं करनी, पूरी की पूरी कट जाएगी. तो जब भी कोई ऐसा क्वेश्चन आए एक बार जरा ध्यान से देख लेना, ठीक है, उससे आपका काम आधा हो जाएगा. एक तो कट जाएगी ना ब्रैकेट, सॉल्व कर लो. ठीक है, अब चेक कर लेना एक बार, थोड़ा जल्दी में किया, कोई मिस्टेक ना हो जाए. फोर कॉमन आ रहा है, ठीक है, क्लियर, एक बार चेक कर लो. That's it.